अगर आप पीवीसी से ट्रैक्टर बनाना नहीं सीखना चाहते तभी इस वीडियो को स्क्रॉल कर दें। अगर आप सीखना चाहते हैं तो आपका स्वागत है पार्ट 10 में। पार्ट 10 में मैं ये दिखा रहा हूँ स्टेयरिंग कैसे फिटिंग करें ट्रैक्टर में। जैसे मैं फिटिंग कर रहा हूँ आपको भी वैसे फिटिंग करना है। ये देख सकते हैं मैंने कैसे फिटिंग किया है, वैसे ही आपको करना है। अब जब तक मैं ये स्टेयरिंग फिटिंग कर रहा हूँ तब तक आप वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दें और पार्ट 11 के लिए कमेंट करें। तब तक के लिए बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।